Hello and welcome to Car Street. आज हम आपके लिए लाए हैं अनदर ब्रांड न्यू कंडीशन फ्लैगशिप लग्जरी SUV जो अवेलेबल है ऑन सेल ओनली एट कार स्ट्रीट इंडिया। ये है a 2020 registered BMW X7 the xDrive40i M Sport variant। ये गाड़ी रजिस्टर्ड है इन द ईयर 2020 फ्रॉम द स्टेट ऑफ गुजरात। इट कम्स विद अ VIP रजिस्ट्रेशन नंबर और ये चली है आज तक ओनली 32,500 किलोमीटर्स थ्रू द यूज़ ऑफ ओनली वन सिंगल ओनर। और ये गाड़ी एक वैलिड इंश्योरेंस पॉलिसी में है अंटिल द मंथ ऑफ नवंबर ऑफ द ईयर 2022। जब हम बात करें इस गाड़ी के पावर की, इट कम्स फिटेड विद अ 3 लीटर इनलाइन 6 सिलेंडर टर्बोचार्ज्ड पेट्रोल इंजन जो इसको देता है पावर फिगर्स ऑफ 335 ब्रेक हॉर्स पावर विद 450 न्यूटन मीटर्स ऑफ टॉर्क। इस BMW इंजन का कोड नेम है B58। ये बहुत ही ज़्यादा लंबे टाइम से BMW के मास प्रोडक्शन में है एंड इट इज़ अ वेरी रिलायबल एंड अ लॉन्ग लास्टिंग इंजन। इस इंजन की वजह से ये गाड़ी जा सकती है अप टू द टॉप स्पीड ऑफ 245 किलोमीटर्स इन आवर और ये जा सकती है फ्रॉम 0 to 100 किलोमीटर्स इन आवर इन ओनली 6.1 सेकेंड्स विच कैन मेक अ लॉट ऑफ फास्ट स्पोर्ट्स कार्स ट्राई। आप देख सकते हैं कि इस गाड़ी का इंजन बे आज भी एकदम ब्रांड न्यू कंडीशन में है। इट हैज़ शाइनी पैनल्स एवरीवेयर, देयर इज़ नॉट अ सिंगल स्पॉट ऑफ डर्ट। जो हमारे बॉनेट की इंसुलेशन है वो भी एकदम ब्रांड न्यू कंडीशन में है एंड ऑल ऑफ द बार्स एंड ऑल ऑफ द पैनल्स दे आर ऑल इन शाइनी ब्रांड न्यू कंडीशन। जब हम इस गाड़ी की एक्सटीरियर स्टाइलिंग की बात करते हैं, यू कैन सी दैट इट कम्स विद अ वेरी इंटिमिडेटिंग लुक विद अ लॉट ऑफ रोड प्रेजेंस। हमको इसके एक्सटीरियर पे मिलते हैं ट्विन प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स विद ब्लू एलिमेंट्स। इसमें हमको मिलते हैं वेरी नाइस प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स एंड शार्प डे टाइम रनिंग लाइट्स जो इसको बहुत ही ज़्यादा सुंदर लुक देते हैं। और इसके हेडलैम्प्स कंप्लीटली स्क्रैच फ्री एंड क्रैक फ्री कंडीशन में है विच माइट रिजल्ट इन एनी मॉइस्चर ओवर द फ्यूचर। हमको फ्रंट बम्पर के बॉटम पे देखने को मिलते हैं बहुत ही ज़्यादा लार्ज एयर इनटेक्स। उसमें हमको मिलते हैं फॉग लैम्प्स एंड वी ऑल्सो गेट पार्किंग सेंसर्स ऑल अक्रॉस द फ्रंट बम्पर ऑफ दिस कार बिकॉज इट कम्स विद 360 डिग्री पार्किंग सेंसर्स एंड कैमराज असिस्ट। और आप देख सकते हैं कि हमारे फ्रंट बम्पर के साइड पे भी हमको सेंसर्स मिलते हैं साइड पार्किंग प्रोटेक्शन के लिए। आप देख सकते हैं कि हमको इस गाड़ी के फ्रंट पे देखने को मिलता है बहुत ही ज़्यादा नाइस एंड शाइनी क्रोम स्लैटेड फ्रंट ग्रिल विच इज़ अ BMW एक्सक्लूसिव क्रोम किडनी ग्रिल जिसके ऊपर हमको देखने को मिलती है शाइनी BMW बैजिंग और जिसके बीच में हमको देखने को मिलता है अ पार्किंग कैमरा बिकॉज दिस कार कम्स पैक्ड विद 360 डिग्री पार्किंग कैमराज एंड सेंसर्स असिस्ट। You can see that from side to side इस गाड़ी का फ्रंट बम्पर एकदम शाइनी कंडीशन में है। Even the bonnet it is in a brand new condition with no dents whatsoever and it comes with very sharp lines। हमको इस गाड़ी में फिटेड मिलते हैं ब्यूटीफुल कॉन्टिनेंटल टायर्स विच आर स्टिल लेफ्ट विद 85% कंडीशन क्योंकि ये गाड़ी बेयरली ड्रिवन है। और इसमें हमको मिलते हैं डायमंड कट 10 स्पोक अलॉयज एंड हमको देखने को मिलती है अ ब्लू पेंटेड M स्पोर्ट ब्रेक कैलिपर ऑन दीज परफॉर्मेंस ब्रेक्स और इन अलॉयज का साइज है 21 इंचेस। हमको अपने फ्रंट फेंडर पे देखने को मिलता है ये ग्लॉस ब्लैक ट्रिम जो एक्सटेंड करता है इस गाड़ी के रियर तक। हमको डोर्स के नीचे देखने को मिलते हैं क्रोम साइड स्टेप्स। हमको मिलती है अ ग्लॉस ब्लैक गार्निश ऑल across the windows of this car और हमको देखने को मिलता है ग्लॉस ब्लैक रूफ रेल्स एज वेल। और जैसा कि आप देख सकते हैं हमको इस गाड़ी के साथ मिलता है द सॉफ्ट क्लोज फंक्शंस फॉर ऑल द साइड डोर्स। Other than that, you can see that it comes with a very beautiful look. It is among the SUVs which have the most amount of road presence on the road and it is quite large. और क्योंकि इस गाड़ी का इतना ज़्यादा लंबा व्हील बेस है, it comes with a lot of space in the interior और हमको इसकी गाड़ी के rear seats में मिलते हैं individual captain seats which is of course a feature of rarity and it is a feature that is preferred by many. जब हम आते हैं इस गाड़ी के रियर एंड पे हमको मिलती है बहुत ही ज़्यादा क्लासी लुक। हमको मिलता है अ शाइनी रियर विंड स्क्रीन, उसके साइड पे हमको मिलते हैं ग्लॉस ब्लैक शोल्डर्स, एक स्लोपिंग रूफ स्पॉइलर, हमको मिलता है शार्क फिन एंटेना और हमको मिलती है ब्रेकिंग लाइट्स। रियर विंड स्क्रीन पे हमको देखने को मिलता है हमारा वाइपर। हमको क्रोम वार्निशिंग मिलती है ऑफ X7 एंड xDrive40i और हमको मिलता है बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल एंड क्लासी लुक। हमारे LED टेल लैम्प्स कंप्लीटली ब्रांड न्यू कंडीशन में है और हमको हमारे LED टेल लैम्प्स के नीचे देखने को मिलते हैं रिफ्लेक्टर्स ऑन बोथ साइड्स और हमारे रियर बम्पर के बॉटम पे हमको देखने को मिलता है एक डिफ्यूजर जिसके दोनों साइड्स पे हमको मिलता है अ क्रोम टिप एग्जॉस्ट। और हमारे रियर बम्पर के भी साइड्स पे भी हमको पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं और हमको चारों तरफ पे ही पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं क्योंकि इस गाड़ी में हमको मिलता है 360 डिग्री पार्किंग सेंसर्स एंड कैमराज असिस्ट। रियर व्यू पार्किंग कैमरा आपको मिल सकता है नंबर प्लेट के ठीक ऊपर।
हमको मिलता है अ कम्प्लीटली इलेक्ट्रॉनिकली ऑपरेटेड टेल गेट, जिसको आप एक बटन से ओपन और क्लोज कर सकते हैं, एंड इट कम्स विद अ डुअल पार्टीशन इन द टेल गेट। इस गाड़ी का लोअर टेल गेट भी इलेक्ट्रॉनिकली ऑपरेटेड है। एज यू कैन सी, इसको भी आप एक बटन से ओपन और क्लोज कर सकते हैं। हमको इसके बूट में मिलती है बहुत सारी स्टोरेज स्पेस। हमको यहाँ पे मिलती है स्टोरेज स्पेस विद अ कंपनी इक्विप्ड फर्स्ट एड किट। हमको यहाँ पे मिलती है एक लिड, जिसके नीचे हमको मिलता है हमारा थोड़ा बहुत स्टोरेज सिस्टम, एंड वी गेट 2 सीट्स ओवर हियर जो इलेक्ट्रॉनिकली आप फोल्ड कर सकते हैं। और हमको इस गाड़ी के बूट में बहुत सारी स्पेस मिलती है। जब हमारी लास्ट रो ऑफ सीट्स फोल्डेड हैं, आप यहाँ पे बहुत ईजिली 7 to 8 लार्ज सूटकेसेस अकोमोडेट कर सकते हैं। और हमको यहाँ पे मिलते हैं बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक ऑप्शंस टू एक्सेस द सीट सेटिंग्स ऑफ दिस कार। जैसे कि आप देख सकते हैं, हम लोग एक बटन से इस गाड़ी की लास्ट रो ऑफ सीट्स को फोल्ड आउट कर सकते हैं, विच इज़ अ वेरी कन्वीनियंट फीचर। एंड वी ऑल्सो गेट दिस लिड ओवर हियर टू सिक्योर आवर लगेज बटर, और इस पर हमको मिलती है X7 की बैजिंग। जब हमारी लास्ट रो ऑफ सीट्स भी फोल्डेड आउट हैं, हमको तब भी इस गाड़ी के बूट में मिलती है बहुत सारी स्टोरेज स्पेस, विच हैज़ अ कैपेसिटी ऑफ 326 लीटर्स, जिसकी वजह से हम इस बूट में बहुत ईजिली 3 to 4 लार्ज सूटकेसेस अभी भी अकोमोडेट कर सकते हैं। You can see that I have folded out the other last row seat electronically as well without touching it even once. हमको यहाँ पे मिलता है 2 और ऑप्शंस, जिसमें हमको मिलता है एक ऑप्शन जिसमें हम अपनी सीट्स मैक्सिमम कैपेसिटी पर फोल्ड आउट कर सकते हैं, और दूसरा ऑप्शन जिसमें हम अपनी लास्ट रो ऑफ सीट्स फोल्ड करके इस गाड़ी की बूट कैपेसिटी मैक्सिमम तक बढ़ा सकते हैं। Now you can see that it comes with a completely electronic operation to close all the tailgates of this car. तो अब हम बात करेंगे इस गाड़ी के इंटीरियर की, क्योंकि आपने अब इस गाड़ी को 100% एक्सटीरियर से देख लिया है। जब हम आए इस गाड़ी के इंटीरियर पे, फर्स्ट थिंग वी टॉक अबाउट इज द डोर पैनल। हमको यहाँ पे मिलता है एक फंक्शन फॉर टू मूव द मिडिल रो ऑफ सीट्स फ्रंट और बैक थ्रू द यूज ऑफ दिस बटन। हमको यहाँ पे मिलता है द बटन टू सेट द पैसेंजर साइड फ्रंट सीट। हमको मिलती है मेमोरी सेटिंग्स की बटन्स, और हमको मिलता है हमारा क्रोम डोर हैंडल नेक्स्ट टू द लॉक एंड अनलॉक बटन। हमको इस गाड़ी के अंदर मिलता है शाइनी ब्लैक लेदर अपहोल्स्ट्री, जिसको आप देख सकते हैं डोर पैनल्स पे, आप उसको देख सकते हैं डैशबोर्ड पे, इस गाड़ी की सीट्स पे, और इसके सारे इंटीरियर पैनल्स पे। एंड इट इज अ वेरी क्लासी एंड हाईली प्रीमियम ब्लैक लेदर अपहोल्स्ट्री। हमको यहाँ पे मिलती है एम्बिएंट लाइटिंग, जिसके हमको मिलते हैं बहुत सारे कलर ऑप्शंस। हमको यहाँ पे मिलता है लग्जरी ब्लैक वुड ओवर हियर। हमको मिलता है एक स्पीकर आउटपुट, एंड दिस कार कम्स विद टॉप ऑफ द लाइन अ 15 स्पीकर हार्मन कार्डन सराउंड साउंड सिस्टम, विच इज द फ्लैगशिप सिस्टम ऑफर्ड बाय हार्मन कार्डन। और हमको हमारे डोर पैनल के बॉटम पे मिलती है स्टोरेज स्पेसेस along with a bottle holder. हमको हमारे डोर पैनल के बॉटम पे मिलते हैं illuminated M Sport door sills because this is the M Sport variant. हमको हमारे स्टीयरिंग व्हील के राइट साइड पे मिलता है एक पैनल टू ऑपरेट द लाइटिंग सिस्टम ऑफ दिस कार। उसके नीचे हमको मिलती है स्टोरेज स्पेस फॉर सम कीज, डॉक्यूमेंट्स, मोबाइल फोन्स और चार्जर्स। और हमको उसके ऊपर देखने को मिलता है a chrome garnished AC vent next to a very shiny black wood trim. Now we will come down to the seats of this car. You can see that they are very large, they are very comfortable, they are very supportive, and they are a joy of comfort over long distances. हम इन सीट्स का इलेक्ट्रॉनिकली साइड बोल्स्टर सेट कर सकते हैं, हम शोल्डर कुशनिंग सेट कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिकली हम इसका एडरेस्ट सेट कर सकते हैं, और हम इसको इलेक्ट्रॉनिकली फ्रंट एंड बैक मूव कर सकते हैं। एंड वी कैन ऑल्सो रेज द हाइट ऑफ दिस कार सीट, एंड वी कैन ऑल्सो एक्सटेंड द थाई सपोर्ट थ्रू द यूज ऑफ एन इलेक्ट्रॉनिक फंक्शन। एज यू कैन सी ऑन द प्रेस ऑफ अ बटन, द थाई सपोर्ट इज एक्सटेंडेड ऑटोमेटिकली। हमको मिलता है अ कंप्लीटली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर फॉर द ड्राइवर। हमको इसके अंदर मिलती है बहुत सारी इंफॉर्मेशन, एंड वी गेट ट्विन डायल्स, पूरा का पूरा हमको डिजिटल फॉर्मेट में मिलता है। हमारे राइट साइड पे हमको मिलता है हमारा जी फोर्स मीटर और हमारा टैकोमीटर। हमको बीच में मिलती है नेविगेशन का इंफॉर्मेशन, और हमको मिलती है हमारा स्पीडोमीटर ऑन द अदर साइड विद अ डिजिटल स्पीड इंडिकेटर एज वेल। हमको इसमें मिलते हैं बहुत सारे डिस्प्ले ऑप्शंस एंड अ लॉट ऑफ सेटिंग्स, जिसके थ्रू हम इसको ऑपरेट कर सकते हैं। हमको हमारे स्टीयरिंग व्हील पे मिलता है शाइनी ब्लैक लेदर, और ये हमारी M Sport एक्सक्लूसिव स्टीयरिंग व्हील है, विच इज़ क्वाइट स्पोर्टियर। हमको मिलते हैं बहुत ही ज़्यादा लार्ज क्रोम पैडल शिफ्टर्स ऑन बोथ साइड्स टू रेज आवर गियर्स इन द मैनुअल मोड ऑफ ट्रांसमिशन। हमको मिलती है क्रोम गार्निशिंग ऑल अराउंड दीज कंट्रोल्स। हमको यहाँ पे मिलता है अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल विद स्पीड लिमिटर फंक्शन। इसमें हमको मिलती है लेन असिस्ट ड्राइविंग, तो आप इस गाड़ी को कंप्लीटली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे छोड़ के ड्राइव कर सकते हैं, वेयर दिस कार विल डू द ओवरटेक्स ऑन इटसेल्फ, इट विल मेंटेन द लेन ऑन इटसेल्फ, एंड इट विल मेंटेन द स्पीड एंड ब्रेकिंग एज वेल। हमको यहाँ पे मिलती है M Sport बैजिंग एट द बॉटम, और हमको यहाँ पे
में मिलता है एक पैनल फॉर द कंट्रोल्स ऑफ द इंफोटेनमेंट सिस्टम। जब हम आते हैं अपने डैशबोर्ड पे, हमको उसके ऊपर मिलता है शाइनी ब्लैक लेदर, बीच में हमको मिलते हैं स्पीकर आउटपुट्स और हमको यहाँ पे मिलता है एन इंफोटेनमेंट यूनिट जिससे हमको मिलते हैं बहुत सारे ऑप्शंस। ये एक टच स्क्रीन यूनिट है विच इज अ क्वाइट रैरिटी इन द BMW सेगमेंट। हमसे यूजुअली एक्सपेक्ट किया जाता है कि हम डायल के थ्रू इसको ऑपरेट करें, बट दिस इज अ टच स्क्रीन यूनिट एज यू कैन सी। इसमें हमको जेस्चर कंट्रोल भी मिलता है जिसमें हम अपनी इस गाड़ी की वॉल्यूम इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं जेस्चर्स से, एंड इट इज इन 100% फंक्शनल कंडीशन। हमको इसमें कंट्रोल्स मिलते हैं फॉर द मीडिया सेटिंग्स, द कम्युनिकेशन सेटिंग्स, द टेलीफोन कनेक्टिविटी, navigation options, application functions, and we also get a lot of car settings जिसमें हमको मिलती है ड्राइविंग इंफॉर्मेशन, व्हीकल के स्टेटस एंड एरर्स, हमको मिलती है हमारी सेटिंग्स among a lot of other options as well। हमको उसके साथ ही इस गाड़ी में मिलती है इसकी सारी ड्राइविंग डिटेल, हमारी नेविगेशन इन्फो, हमको मिलती है हमारे फ्यूल इकोनॉमी डेटा, हमारी डेट एंड टाइम इन्फो, और ये सारे एडजस्टेबल हैं तो आप अपने हिसाब से इसमें इंफॉर्मेशन यहाँ पर फीड कर सकते हैं। हमको उसके नीचे देखने को मिलती है वेरी नाइस क्रोम स्ट्रिप। हमको यहाँ पे मिलती है एम्बियंट लाइटिंग जिसके हमको मिलते हैं बहुत सारे कलर ऑप्शंस। हमको यहाँ पे मिलता है ब्लैक शाइनी वुड का गार्निश, उसके नीचे हमको मिलती है बहुत ज़्यादा शाइनी क्रोम गार्निश, एंड इसके नीचे भी हमको देखने को मिलती है एम्बियंट लाइटिंग। हमको यहाँ पे मिलते हैं टच पैनल्स फॉर द कंट्रोल ऑफ द AC कंट्रोल। हमको यहाँ पे मिलते हैं बटन्स फॉर द इमरजेंसी लाइट्स एंड द ड्राइवर्स असिस्ट, और हमको मिलते हैं क्रोम गार्निश्ड AC वेंट्स। हमको इस गाड़ी में मिलता है 5 जोन AC कंट्रोल जहाँ पे आप सेपरेटली अपनी ड्राइवर सीट, फ्रंट साइड पैसेंजर सीट, लेफ्ट साइड रेयर सीट, राइट साइड रेयर सीट एंड लास्ट रो ऑफ सीट्स के लिए सेपरेटली फैन स्पीड एंड टेम्परेचर कंट्रोल सेट कर सकते हैं। जब हम बात करें इस लोअर सेंट्रल कंसोल की, इसके ऊपर भी हमको मिलता है शाइनी ब्लैक वुडन गार्निश, और आप जैसा कि देख सकते हैं इस पे एक भी सिंगल स्क्रैच नहीं है। इसके भी दोनों साइड पे हमको मिलती है एम्बियंट लाइटिंग, और इसके दोनों साइड पे हमको मिलती है क्रोम गार्निश। हमको यहाँ पे मिलती है स्टोरेज स्पेस जिसके नीचे हमको मिलता है हमारा वायरलेस मोबाइल चार्जिंग पोर्ट, हमको मिलता है एक सिगरेट लाइटर, और हमको मिलते हैं 2 कप होल्डर्स जिनमें हमको मिलती है क्रोम गार्निशिंग, और यहाँ पे हमको मिलते हैं बटन्स टू सेट द हीटिंग और कूलिंग ऑफ दीज कप होल्डर्स ओवर हियर। आप देख सकते हैं कि जब इस कप होल्डर को कूल किया जा रहा है तब वो ब्लू लाइट दिखाता है, और जब इस कप होल्डर को हीट किया जा रहा है वो रेड लाइट दिखाता है। आई विल टर्न दीज बोथ ऑफ बिकॉज वी आर नॉट यूजिंग देम एट द मोमेंट। अब हम आते हैं इस इंस्ट्रूमेंट पैनल पे। हमको मिलता है शाइनी ग्लास क्रिस्टल ऑन टॉप ऑफ दिस 8-speed गियर बॉक्स दैट कम्स विद दिस कार, एंड इट इज अ वेरी क्लासी लेवल। इसके कंप्लीटली टॉप पे हमको मिलता है शाइनी ग्लास क्रिस्टल, वी गेट द पार्किंग बटन ओवर हियर, वी गेट द अनलॉकिंग बटन ओवर हियर, एंड इट इज अ ब्यूटिफुल गियर बॉक्स व्हेन इट इज इन द मैनुअल मोड, और आप जब इसका P बटन दबाएंगे तब ये ऑटोमेटिकली अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे आ जाता है। हमारी ये पैनल यूज किया जाता है टू सेट द सेटिंग्स फॉर द इंफोटेनमेंट सिस्टम ऑफ दिस कार, एंड through the use of this dial जिसके ऊपर भी हमको मिलता है ग्लास क्रिस्टल, and through the use of all these buttons we can very easily operate our infotainment system if in case we are not choosing to use the touch function। हमको यहाँ पे ट्रिगर मिलता है to set the electronically adjustable 2-axle air suspension of this car जिससे आप इस गाड़ी की ग्राउंड क्लियरेंस को डिक्रीज कर सकते हैं या फिर इंक्रीज भी कर सकते हैं, and it is a very useful function or in case you have to drive in road conditions in city traffic। Now we get a lot of buttons on the right side of this gear lever। यहाँ पे हमको buttons मिलते हैं हमारे ट्रैक्शन कंट्रोल के, हमारे पार्किंग कैमरास के। जब हम इस बटन को प्रेस करते हैं हमको मिलता है हमारा 360 डिग्री पार्किंग कैमरास एक्सेस, and through the use of that we can access this car while parking and while navigating it through tight traffic। हमको यहाँ पे मिलता है बटन फॉर द पार्किंग सेंसर्स, हमारा ऑटो स्टार्ट स्टॉप फंक्शन, हमको मिलता है हमारा इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन, और हमारे बटन्स टू एक्सेस द ड्राइविंग मोड्स ऑफ दिस कार विच आर नेमली स्पोर्ट, कंफर्ट, इको प्रो एंड अडेप्टिव। हमको यहाँ पे बटन मिलता है ऑटो हैंड ब्रेक फंक्शन का, और हमको मिलता है हमारा इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक लेवर यहाँ पर, जिसके साथ हमको मिलता है हमारा बटन फॉर द हिल डिसेंट कंट्रोल। हमको मिलती है स्टोरेज स्पेस इन द सेंट्रल आर्मरेस्ट कंसोल जिसके ऊपर भी हमको मिलता है शाइनी ब्लैक लेदर। हमको इसके अंदर मिलती है बहुत सारी स्टोरेज स्पेस, इनफ फॉर 3 to 4 500 ml वाटर बॉटल्स और एटलीस्ट 10 to 12 200 ml वाटर बॉटल्स, और इसके अंदर भी हमको एक इल्यूमिनेटेड C टाइप चार्जिंग पोर्ट मिलता है। और जब हम बात करें इस गाड़ी की पैनोरामिक सनरूफ की, इट इज क्वाइट लार्ज एंड इट ऑल्सो माइट बी द लार्जेस्ट इन द सेगमेंट। ये 100% फंक्शनल कंडीशन में है और ये गाड़ी के एकदम रियर सीट्स तक जाती है। और इस गाड़ी का एक बहुत ज़्यादा स्पेशल फीचर ये भी है कि इस गाड़ी की 3rd रो ऑफ सीट्स में भी हमको मिलती है एक ग्लास रूफ। आप ये जो डॉट्स देख रहे हैं पूरी सनरूफ पे, दिस इज एक्चुअली एम्बियंट लाइटिंग, और आप रात में अपनी सेट एम्बियंट लाइटिंग का कलर अपनी रूफ पे भी देख सकते हैं, विच इज़ अ वेरी
वेरी कूल फीचर। और आप देख सकते हैं कि इस सनरूफ की एकदम फंक्शनैलिटी 100% फंक्शनल कंडीशन में है एंड इट वर्क्स फ्लॉलेसली एज इफ दिस कार इज नेक्स्ट टू ब्रांड न्यू एंड दैट इज फॉर ऑब्वियस रीजंस, क्योंकि ये गाड़ी इतना कम चली है एंड इट इज सच ए न्यू कार दैट वी कैन एक्सपेक्ट नो प्रॉब्लम्स टू कम आउट ऑफ इट। अब आपने इस गाड़ी का फ्रंट सीट्स का इंटीरियर देख लिया है एंड यू हैव सीन दैट इट कम्स पैक्ड विद अ लॉट ऑफ फीचर्स। तो अब मैं आपको लेके चलूंगा इस गाड़ी की रियर सीट्स की ओर। हमारी जो रियर सीट्स हैं ये भी इलेक्ट्रॉनिकली ऑपरेटेड हैं थ्रू द यूज़ ऑफ दिस लेवर ओवर हियर। मैं अपनी सीट को पीछे कर सकता हूँ, मैं इसकी हाइट बढ़ा सकता हूँ और मैं इसका बैक रेस्ट भी पीछे कर सकता हूँ। हमको मिलते हैं वेरी नाइस एंड कंफर्टेबल BMW पिलर्स ऑन द हेड रेस्ट। हमको यहाँ पे मिलता है शाइनी ब्लैक लेदर ऑन दीज सीट्स and they are just as comfortable as the driving seat and the front passenger seat and they offer a lot of space। आप देख सकते हैं कि जो फ्रंट सीट है वो एकदम अनचेंज पोजीशन में है और मैंने अभी अपनी सीट को थोड़ा सा पीछे किया है एंड आई हैव मोर देन एम्पल लेग रूम ऑन ऑफर बिटवीन द फ्रंट सीट एंड माई नीज। हमको यहाँ पे मिलती है एक इंफोटेनमेंट यूनिट विच इज़ अ टच स्क्रीन यूनिट जिससे आप एक्सेस कर सकते हैं अपने नेविगेशन फंक्शंस, अपने मीडिया फंक्शंस, कार ऑप्शंस एंड एप्लीकेशन फंक्शंस। हम इससे अपना क्लाइमेट कंट्रोल भी सेट कर सकते हैं और अपनी वॉल्यूम भी इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं। हमको इसमें मिलते हैं बहुत सारे इंफोटेनमेंट ऑप्शंस, जैसे कि आप अपनी HDMI वायर को कनेक्ट करके इसमें अपना खुद का चॉइस का कंटेंट देख सकते हैं। हमको फ्रंट सीट्स के पीछे भी देखने को मिलती है स्टोरेज स्पेस। हमारे डोर पैनल्स पे हमको मिलता है क्रोम डोर हैंडल विद अ स्पीकर आउटपुट। हमको हमारे आर्मरेस्ट पे मिलते हैं कंट्रोल्स फॉर द सनशेड्स ऑफ बोथ द साइड्स एंड विद द यूज ऑफ बटन मैं अपनी साइड का सनशेड सेट कर सकता हूँ, मैं दूसरी साइड का भी सनशेड सेट कर सकता हूँ एंड ऑल्सो विद द यूज ऑफ दिस लिटिल पैनल ओवर हियर मैं अपनी ग्लास रूफ का भी सनशेड चढ़ा सकता हूँ एंड विद द यूज ऑफ द पैनल मैं अपनी लास्ट रो ऑफ सीट्स का भी सनशेड ऑपरेट कर सकता हूँ। नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट दिस सीट, हमको हमारी मिडिल रो ऑफ सीट्स के साइड में देखने को मिलते हैं कंट्रोल्स टू फोल्ड द लास्ट रो ऑफ सीट्स इलेक्ट्रॉनिकली सेम एज द बूट ऑफ दिस कार और हम इस लेवर से मिडिल रो ऑफ सीट्स को फोल्ड भी कर सकते हैं। वी गेट अ वेरी नाइस लिटिल ग्लास रूफ ओवर हियर विच इज अ फीचर नॉट सीन इन एनी अदर फ्लैगशिप SUV और हमको मिलता है कि यहाँ पे कंट्रोल पैनल हमारी लास्ट रो ऑफ सीट्स के AC कंट्रोल का। हमको मिलते हैं AC वेंट्स ऑन द रूफ पैनल, हमको मिलते हैं काफ़ी large glasses over here. We get some hooks over here for the purpose of tying your luggage down better. हमको यहाँ पर भी मिलती है ambient lighting, हमको मिलता है leather wrapped armrest with a cup holder, हमको मिलता है shiny black garnish. So the experience in the last row of seats of the BMW X7 is just as luxurious as any other seat of this car. क्योंकि like most 7-seaters some people might expect कि इस गाड़ी की बैक सीट में हमें adequate space ना मिले, but I would like to prove you wrong. I am almost 6 feet of height and I am seated just as comfortably as I would be in the back seat of any mid-size luxury SUV. मेरे पास leg space की कोई कमी नहीं है. I have a lot of head space and the backrest of this seat is very supportive and it is very comfortable. आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी हमको मिलती है काफ़ी सारी space और यहाँ पे बहुत easily 2 medium sized adults fit कर सकते हैं। अब आपने इस गाड़ी को 100% देख लिया है अंदर से बाहर से, फ्रॉम इट्स इंटीरियर टू इट्स एक्सटीरियर आपने इसके सारे फीचर्स देख लिए हैं। तो अब बात करते हैं इस गाड़ी की प्राइसिंग की। स्पीकिंग ऑफ दिस कार्स प्राइसिंग, ये आज भी एक वैलिड वारंटी पैकेज में है फ्रॉम द साइड ऑफ द मैन्युफैक्चरर, क्योंकि ये रजिस्टर्ड है इन द ईयर 2020 और इस गाड़ी को मिलता है एक वैलिड इंश्योरेंस पैकेज अनटिल द मंथ ऑफ नवंबर ऑफ द ईयर 2022। आप देख सकते हैं कि इस गाड़ी को देख के कोई नहीं कह सकता कि ये एक यूज्ड गाड़ी है। एवरीबडी माइट थिंक दैट इट इज़ अ ब्रांड न्यू कार स्ट्रेट फ्रॉम द शोरूम, विच इज़ ऑफ कोर्स बिकॉज ऑफ इट्स कंडीशन। तो ये गाड़ी जो मैंने आपको इस वीडियो में दिखाई, जो चली है 32,500 किलोमीटर थ्रू द यूज़ ऑफ अ सिंगल ओनर, जो सिर्फ 2 साल पुरानी है, इस गाड़ी की ऑन रोड प्राइसिंग है anywhere from 1,55 lakhs to 1,60 lakhs depending upon your location and your choice of additional accessories. बट ये गाड़ी जो आपके सामने खड़ी है, जो मैंने आपको इस वीडियो में दिखाई, जो अवेलेबल है सिर्फ कार स्ट्रीट पे सेल के लिए, ये गाड़ी आपके लिए रेडीली अवेलेबल है एट द प्राइस टैग ऑफ ₹1,80,00,000 और हमारी टीम ने पूरी मार्केट की रिसर्च करके हमारे कस्टमर्स के लिए बेस्ट इन कॉम्पिटिशन प्राइस ढूंढा है इस गाड़ी के लिए। आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं कार स्ट्रीट के साथ डील करने में। वो है कि आपको इस गाड़ी के साथ मिलती है अ कंप्लीट 6 month
completely comprehensive warranty period in which Car Street will be responsible for anything that happens to your car. हम ऑफर करते हैं an year-long buyback offer and we also offer 100% finance and delivery options all across India. तो आइए हमारे शोरूम आज, and if you're interested in purchasing this car, please drop your contact information in the comment section या फिर आप हमारी टीम को भी कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे डिस्क्रिप्शन में दिए गए कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन से। आप प्लीज़ हमारे कंटेंट को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि हमारी गाड़ियों को जल्द से जल्द उनके नए मालिक मिल जाएं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।